जी दिनेश जी, आप मेरे पास आए थे 23/11 को, मतलब लगभग 15 दिन पहले, और आपने कहा था कि साहब जबरदस्त खांसी है आपको और काफी परेशानी लग रही थी, है ना? जी जी जी। कैसा लगा आपको 15 दिन के ट्रीटमेंट 15 दिन में ऐसे लगा तो जीवन जी लिया, वापस ही एक नया जन्म हो गया मेरा। मुझे ऐसा लग रहा है कि जिंदगी भर मुझे इंग्लिश मेडिसिन में जाना पड़ेगा, बट 15 दिन में मुझे 90% से भी बहुत ज्यादा फर्क है। बल्कि मतलब लगता है प्रॉब्लम थी नहीं कोई, ऐसे लग रहा है इस टाइम पर। अच्छा ये बताइए कि आपको एलर्जी कब थी ना? जी एलर्जी का। और डेली फाइलिंग का कहाँ से आपने नाम लिया अभी? डेयरी फलिंग किसी डॉक्टर अंग्रेजी में दिखाया तो उन्होंने एगुमेंटिन और डेयरी फलिंग का मिक्स उन्होंने कहा था, ये खाओ, खाते रहो कुछ टाइम तक। तो मुझे लग रहा था कि शायद अंग्रेजी आपको पता है डेली फाइलिंग जो है वो एस्थमा की मेडिसिन है, हाँ जी हाँ जी। तो आपको क्या एस्थमा जैसा लगने लगा था क्या? नहीं वो बस जैसे खांसी करते तो ऐसे लंबी सांसी वो छिड़ जाती थी खांसी काफी, तो उस वजह से पोल्यूशन की वजह से जो भी मुझे नहीं आइडिया, लेकिन काफी सालों से थी। कितने साल से? मुझे लग रहा है कि 4-5 साल से मैं नोट कर रहा हूँ। मैं सुबह उठता था काफी देर खांसी भी करता था, कुछ लगता था कि खांसी फंसी हुई है, बलगम फंसी हुई है, बट रोज सुबह? हाँ जी रोज नहीं मिलके जब कभी कभी हफ्ते में 1-2 बार ऐसा लगता था कि मुझे कप निकालना चाहिए, वो निकलता नहीं था, ऐसे लगता था। अच्छा, और ये 4-5 साल से चल रहा था? 4-5 साल से। दिन में भी उठ जाती थी खांसी? नहीं दिन में नहीं होती थी, बट वो सुबह रात को भी खांसी नहीं होती थी, लेकिन सुबह उठते ही बहुत ज्यादा बहुत परेशानी होती थी। जैसे कुछ जमा हो, निकालो, कोशिश करो, वही हो रहा था। वही हो रहा था। जी। और एंटी एलर्जी इंग्लिश मेडिसिन कराई आपने इस प्रॉब्लम के लिए अपनी? हाँ इंग्लिश में वही आर्गुमेंटिन और डेरिवेशन डॉक्टर साहब ने दिए थे जिन्होंने। ऑगमेंटिन तो एंटीबायोटिक है, वो कितने दिन का है? वो मैंने ज्यादा नहीं खाई, डेरिवेशन कुछ टाइम से उन्होंने लिखा था कि इनको कुछ कंटिन्यू खाओ, तो फिर और एंटी एलर्जी कोई मेडिसिन जैसे सिट्रीजिन, मोंटे वगैरह ये? नहीं एमएक्स कफ सिरप वगैरह लगा रखा है। कफ सिरप, तो कफ सिरप भी लगातार पीते रहते थे? हाँ ये कोरोना के बाद, कोरोना बाद उसमें भी वो पिया मैंने काफी। मतलब आपको अब मुझे लग रहा है कि नहीं, आपको ये लगता था कि जैसे यार ये खांसी जाएगी नहीं होगी? हाँ मुझे लगता है ये खांसी नहीं जाने वाली आसानी से, बट अब मैं आपसे बात कर पा रहा हूँ। पहले तो मैं बात ही नहीं कर पाता था, खांसी होती रह जाती थी। ये पूरे इतने बात करने तो खांसी हो जाती बहुत ज्यादा हो जाती थी खांसी, ऐसा लगता था कि कब काफी है। नहीं, अभी आप कह रहे थे कि क्या सुबह उठती थी, दिन में जैसे बात कर रहे लोगों से आप, मुझे पता है आपको बड़ा काम है, सारा दिन लोगों से मिलते हो आप, हाँ जी। तो बात करते करते हंसी आ रही, कुछ आ रही तो खांसी उठती थी? खांसी उड़ जाती थी। खांसी उठ जाती? हाँ जी, लेकिन जितनी देर अब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपकी दवाई के बाद से अब कोई खांसी नहीं उठ रही, कुछ नहीं है, अब बिल्कुल नॉर्मल लग रही है। तो फिर तो दिन में भी हो सकती थी ना कभी? दिन में भी कभी कभी होती थी, बट सुबह ज्यादा मतलब परेशानी ज्यादा होती थी। सुबह ज्यादा होती थी। तो लेकिन आप ये कह रहे हैं कि अगर किसी को खांसी है अब बात तो आपसे जो बुलवानी है वो ये बुलवानी है, आप खुद मेडिसिन का काम करते हो, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स का वो काम है, तो इतने बड़े बड़े डॉक्टर्स आपके टच में है, बड़े बड़े हॉस्पिटल आपके टच में, मैं ही जानता हूँ, हाँ जी। ठीक है? अब मुझे दिनेश जी बताइए कि अगर खांसी हो और एलर्जी कब हो तो आयुर्वेद बेटर है कि? आयुर्वेदिक बेटर नहीं, आयुर्वेदिक ही है और कुछ भी नहीं है। मुझे लगता है कि इसके अलावा कोई ट्रीटमेंट नहीं है आयुर्वेदिक का। मुझे लगा ऐसा लगा ना आपको? जी जी जी। तो अब आपके तो सारे टच में है डॉक्टर्स तक, तो उनको बताएंगे ना कि जब अगर खांसी वासी ठीक है, थोड़ी खांसी है, आपने कहीं से करा लिया ट्रीटमेंट, 5-7 दिन में अगर ठीक नहीं होते तो फिर आयुर्वेद जरूर ट्राई करना है। मतलब ठीक है, मैं 100 में से 100 का नहीं बोल सकता, लेकिन आयुर्वेद जरूर ट्राई करना चाहिए। आयुर्वेद करना चाहिए। आयुर्वेदिक से मुझे लगता है कि कुछ नहीं हो सकता इलाज इसका। निकल सकता है। और देखो एक बात और मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा, दिनेश जी जो हैं हमारे क्लिनिक के बहुत पास रहते हैं और सालों से हैं और जानते भी थे, लेकिन आपने एक बात बोली अभी जो बड़ी अजीब सी थी कि आपको लगता था कि आयुर्वेद में भी ये सब इलाज मुझे ऐसे लग रहा था कि शायद आयुर्वेद में मेरा शायद कुछ ऐसा नहीं होता होगा, अंग्रेजी तो अंग्रेजी होती है, बट इसमें लगा कि मुझे है कुछ। और फर्स्ट टाइम ही कराया मैंने आयुर्वेद में, और पहली बार मुझे अच्छा मिला। तो इसलिए अगर आप भी दिनेश भाई जैसे किसी भ्रम में है कि आयुर्वेद में ट्रीटमेंट, कुछ लोग तो चूर्ण चटनी है पेट वेट ठीक करने के लिए, गैस वैस हो तो अपना जो है ले लें, तो उसके लिए होती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये आयुर्वेदिक मेडिसिन जो है वो हर चीज के लिए है। आज से 150 साल पहले आयुर्वेद से ही हमारे जो है पूरे देश में जो है चिकित्सा होती थी। क्या चीज नहीं थी, बीमारी सब थी, लेकिन आयुर्वेद ही थी। तो आयुर्वेद को अपनाना है और चीजों से समूल मुक्ति पाना है। तो खांसी, जुकाम, एलर्जी, कफ के लिए भी आयुर्वेद को अपनाना है। धन्यवाद।